हेलो गाइस, हम लोग आए हैं फाइवर्स देखते हैं। सो यहाँ पे इतना अंधेरा है, मेरे ख्याल से यहाँ पे फोक्स आती है। हीरा डर डर रही है और फाइवर्स शुरू हो गए। देखते हैं। ओह वाह, इतने प्यारे। शुक्र करो हम थोड़ी देर लेट हो नहीं हुए। चलो अब देखते तो हैं ये है क्या। ये देखें कितना हम लोग इतना पीछे कर रहे हैं, थोड़ा सा आगे भी आ गए। इतने प्यारे प्यारे फायरवर्क्स मैंने आज तक नहीं देखे। मैंने तो कभी भी नहीं देखे थे। हम तो घर में बोर ही बैठे थे, पहली बार आए हैं यहाँ पे। और इतने प्यारे मैंने कभी भी नहीं देखे। मुझे तो ज़्यादा लगा कि इतना प्यारा है। मुझे लगता है कि पूरी दुनिया जाग गई होगी, क्योंकि इसका इतना शोर था मेरे कान फट गए थे। और मैंने टोपी भी पहने थे, फिर भी कान फट गए थे। मुझे तो लग रहा था इतने प्यारे प्यारे बड़े बड़े। मुझे लग रहा था कि ना गाइस मैं बिल्कुल डर रही हूँ। यहाँ पे ना मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। इतने ज़्यादा जितने फायरवर्क्स हैं ये इतना डिज़ाइन भी बनाया हुआ है इन लोगों ने न्यू स्टाइल बनाया था 2025 का। नहीं ले सकते। आपकी भी हो रही। मुझे पसंद आ रहे हैं। जैसे वो स्कूटी का कलर था ना, वैसे आ रहे हैं। ये रेड था और ग्रीन था और ब्लू था, है ना? देखिए ब्लू था। अभी तो फटाक होगा। इतना ये मुझे डर नहीं लग रहा। इतना मुझे डर ही नहीं लग रहा। आप मुझे बताइए फाइवर्क्स कैसे बनते हैं, कमेंट में बताएं। ये आपकी पढ़ाई है, कभी लाइट उसकी नीचे गिरती है तो आपकी पढ़ाती है। ये बस लास्ट टेस्ट था इस फाइनल के लिए। अब हमें पार्क के अंदर जाने की जगह मिल गई है। अब हम अंदर जाके देखते हैं कि कैसी होती हैं फाइरवर्क्स।
ये सिर्फ फायर नहीं है, ये पूरा मेला लगा हुआ है। झूले भी है वो देखो। क्या हम लोग झूला खा ले? कितने ज़्यादा आ रहे हैं। अभी तो शुरू है, अभी और आएंगे बाद। वाह! ये तो कुछ नहीं है, गोली है। ये भी ऊपर जाएगा, देखना वो ऊपर जाएगा ऊपर। गाइस फायरवर्क ना ख़त्म हो गए हैं, तो फिर ना हम ना फेयर जा रहे हैं। जैसे कि फेयर का मतलब आप किसी को इंग्लिश नहीं आती होगी, फेयर का मतलब मेला। तो फिर ना हम जा रहे हैं। वो वहाँ पे इतने सारे झूले हैं, जैसे कि वो बस वाला है, उसमें बच्चे मस्तियाँ कर रहे हैं। वो ट्रेन
वो देखो ये को कितनी बड़ी ट्रेन है। हर एक कलर मैंने जाना है तो फिर क्या करे। वो देखो कितना बड़ा ट्रैम्पलिन है। वो देखो वो कितना चैलेंज वाला है। मुझे तो पता ही नहीं। और अगर मैं जाऊँ ना मैं घूम जाऊंगा तो फिर ना ये देखो कितने सारी। ये तो बड़े बच्चे वाला मुझे लगता है हाथी को अब आज से मैं डलवा दो एक चीज है। Keep your arms and legs in the car. Hold on to the small children. Keep your arms and legs in the car. Hold on to the small children. Adults and children. देखो हीरा, यहाँ पे तो सारे अंग्रेज ही हैं। अंग्रेज होंगे तो यहाँ पे तो सारे दुनिया में कोई अंग्रेज होते ही नहीं है। इस दुनिया में अंग्रेज ही होंगे ना, सराकी थोड़ी होंगे। और तो ये हुआ ऐसे ठहरी है जैसे कोई सिक्के गुम हो गए हो। ये देखो, ये कप देखो, ये आसमान में मेले में आया हुआ है। कौन पीता होगा? कोई बड़ा बादशाह पीता होगा। तो देखो आग लग गई है। ये आग थोड़ी ना, ये तो बोन फायर है। और मुझे तो पता ही नहीं था। चल ये देखो हीरो, ये आग लगी हुई है। वो जो हमने आपको दिखाया था वो कप, उसको ना आग के ऊपर रखते हैं, फिर चाय बनाएंगे मजे मजे से। ठीक है हीरा? ठीक है, मगर ये तो बोन फायर है, इसके ऊपर कैसे बना पाएंगे? फिर भी ये बहुत बड़ा कप था ना पहले। अब दो ये फायर है, इसके कैसे रहेगा? कप वो कि आपके पास चीनी है ना, क्या आपके पास पत्ती है? फिर भी मैं पैकेट ले आया हूँ। ऐसे करते हैं ना। करो फील हो रहा है। सुबह देखना कोई होगा नहीं, पार्क भी बंद होगा सारा कुछ। मुझे भी कोई झूला खाना का दिल है, तो झूले नहीं है ना। आदि यार वो बनी होती हमारे पास तो बस स्विंग और और ट्रैम्पोलिन, ऐसे वैसे झूले होते ही नहीं हमारे घर। पता नहीं क्यों चला जाएगा। So guys, हम लोग की वीडियो यहीं पे एंड होती है। बाय। हमने आपको एक चीज दिखानी